जिस अनाथ बच्चे को आपने पार्ट 1 में देखा वो अब बन चुके थे एक महान योद्धा। वेलकम टू पार्ट 2। जिन्हें दुनिया कुछ नहीं समझी वो अब बन चुके थे एक पराक्रमी योद्धा और उनका नाम है बप्पा रावल, जिन्होंने संत हरित ऋषि जी से युद्ध और धर्म की शिक्षा ली। अब उनका लक्ष्य था चित्तौड़ का किला, लेकिन चित्तौड़ के किले पे राज था मान मौर्य, जिन्हें राजा मान के नाम से भी जाना जाता है। ऐतिहासिक दस्तावेजों और शिलालेखों के अनुसार मान मौर्य चित्तौड़ के मौर्य राजवंश के अंतिम शासक थे। ये एक शक्तिशाली राजा थे जिन्हें हराना आसान नहीं था, लेकिन बप्पा रावल ने उन्हें खुली चुनौती दे दी और फिर शुरू हुआ एक ऐसा युद्ध जिसने चित्तौड़ का इतिहास बदल दिया। ये वीरों की वो गूंज है जो आज भी जिंदा है, क्योंकि आगे जो आने वाला है वो सिर्फ कहानी नहीं एक एहसास है। तो अभी फॉलो करें मिनी व्लॉग रवि 09 को।